श्याम जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। गौर से देखिए हमारी आंखों में सनम, कि गौर से देखिए हमारी आंखों में सनम, डूब जाओगी इतनी मोहब्बत भरी है आपके लिए। श्याम जी डूब जाओगी इतनी मोहब्बत भरी है आपके लिए। मोहब्बत का कोई रंग नहीं होता फिर भी वो रंगीन है, कि मोहब्बत का कोई रंग नहीं फिर भी वो रंगीन है। मोहब्बत का कोई चेहरा नहीं फिर भी वो हसीन है, फिर भी वो हसीन है।